दोस्तों, खांसी की वजह से गला खराब है, कफ सिरप पी कर आप थक चुके हैं या रात भर खांस खांस कर नींद टूट जाती है। अगर आपके ये सवालों का जवाब हाँ है तो आज का ये वीडियो आप ही के लिए है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे 5 घरेलू उपाय जो इफेक्टिव है और खांसी में काफी आराम देते हैं। पहला है अदरक और शहद का जादुई मिश्रण। आपको 1 चम्मच शहद लेना है और 1 चम्मच अदरक का रस लेना है। अदरक को अच्छे से कद्दूकस कर निकाल लें और उसमें बराबर मात्रा में शहद मिलाएं। उसके बाद आप इसको खाएं। ये दवा जो है आपके गले में खराश को ठीक करता है और गले के इन्फेक्शन में आपको आराम देता है। दूसरा मेथड है हल्दी वाला दूध। दोस्तों, आपको 1 गिलास दूध गर्म करना है, उसमें आधा चम्मच हल्दी डालनी है, 1 चुटकी उसमें काली मिर्च डालनी है और उसके बाद उसको आपको गर्म करने के बाद जब वो ठंडा हो जाए तो उसके बाद आपको उसे चाय की तरह पीना है। दोस्तों, हल्दी एक एंटीबैक्टीरियल तत्व है और काली मिर्च भी एक एंटीऑक्सीडेंट का काम करती है जो गले में बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करता है। अब अगला मेथड है नमक पानी के गरारे। आपको 1 गिलास गर्म पानी लेना है और उसमें आधा चम्मच नमक मिलाना है और उसके बाद आपको इस पानी के गरारे करने हैं। नमक पानी के गरारे से गले में कीटाणुओं को खत्म करने में मदद मिलती है, साथ में टॉन्सिल की सूजन को ये कम करता है और ये आपके गले में होने वाली खांसी में भी आपको आराम देता है। दूसरी चीज, इसको दिन में 2 बार करना होता है। दोस्तों, अगला मेथड है तुलसी के पत्ते और काली मिर्च का काढ़ा। आपको 5 तुलसी के पत्ते लेने हैं, 2 काली मिर्च लेना है और थोड़ा सा अदरक लेना है। उसके बाद आप इसको पानी में उबाल लें। उबालने के बाद इसको छानकर चाय की तरह पिएं। तुलसी आपकी बॉडी में इम्यूनिटी को बढ़ाता है और काली मिर्च कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। तो इस तरीके से ये सर्दी और खांसी दोनों में काफ़ी इफेक्टिव तरीके से काम करता है दोस्तों। और लास्ट मेथड है भाप लेना। आपको पानी में थोड़ा सा अजवाइन या पुदीना डाल लेना है, उसके बाद उसको उबालना है। उबलने के बाद जब वो उसमें से भाप आने लग जाए तो आपको सर पर एक तौलिया लपेटकर और उसके बाद उसकी भाप लेनी है। भाप जो है हमारे नाक के रास्ते, गले के रास्ते होते हुए फेफड़ों तक पहुंचता है, जिसकी वजह से हमारे बॉडी में ओवरऑल ठंड के लेवल को ये कम करता है और हमारे बॉडी से कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। साथ ही भाप में मौजूद गर्म स्टीम गर्म टेम्परेचर जो होता है ये हमारी बॉडी में इन्फेक्शन को किल करने का काम भी करते हैं, जिसकी वजह से आपको ठंड में काफ़ी आराम देखने को मिलता है। तो दोस्तों, अगर आपने ये मेथड्स को यूज़ नहीं किया है तो आज ही इस मेथड का यूज़ करें और ठंड की समस्याओं से आप निजात पा सकते हैं। दोस्तों, ये प्राकृतिक नुस्खे हैं, इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं है। पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं और आराम करें।